सर्दियाँ आ गई है, लोगों को खर्राटे की समस्या रहती है। जब कभी आपको खर्राटे आते हैं तो हमेशा पाचन का ध्यान रखना है। अगर आपका पाचन अच्छा है, अगर आपको जुकाम नहीं है, तो आपको खर्राटे आने की समस्या खुद ब खुद ही कम हो जाएगी। लेकिन यदि फिर भी खर्राटे आने की समस्या रहती है तो आपको करना क्या है, अपना पेट साफ़ करने के लिए त्रिफला चूर्ण का उपयोग कीजिए और खर्राटों की समस्या से पूरी तरह निपटने के लिए थोड़ा सा सरसों का तेल हल्का गुनगुना करें, उसमें नमक मिलाएं और उसका नस से लें। नस से मतलब नाक में सरसों का तेल डालना। कैसे डालना है, 2 बूंद राइट साइड, 2 बूंद लेफ्ट साइड, ऐसे दिन में 3-4 बार कीजिए। रात को सोने से 1 घंटा पहले करेंगे, आपको बेहद फ़ायदा मिलेगा। शुरुआत में थोड़ी जलन हो सकती है, लेकिन 1-2-3 दिन के बाद में आपको बहुत अच्छा लगने लगेगा और धीरे धीरे आपके खर्राटे पूरी तरह से आना बंद हो जाएंगे। नमस्कार।